आपका डॉग सिर्फ एक पेट नहीं बल्कि आपके पास लाइफ का एक हिस्सा था। डॉग्स कभी भी रैंडमली नहीं आते हमारी लाइफ में, वो अपने ओनर को चूज करते हैं। कई बार वो एक पुरानी सोल होती है जो वापस आपकी लाइफ में आई हुई होती है, सिर्फ आपके साथ रहने के लिए या फिर आपको हील करने के लिए। स्टडीज ये भी कहती है कि डॉग्स आपके इमोशंस को बिना बोले समझ लेते हैं। वो आपका चेहरा, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपकी खुशबू सब महसूस कर लेते हैं। शायद वो सोल कभी आपका दोस्त था, कभी आपका रखवाला था। शायद वो जिसे आपने किसी जन्म में खोया था और अब वो फिर वापस आया, कुछ कहने नहीं, बस आपके साथ खामोशी से चलने के लिए। अब आप ही सोचिए, क्या आपका डॉग बस एक पेट है या फिर एक पुराना खूबसूरत रिश्ता है जो वापस लौट के आया है? अगर आपके पास भी पेट है तो कमेंट में जरूर बताएं।